कृष्णादि चूर्ण एक आयुर्वेदिक उपचार है जिसका उपयोग 2 से 5 साल के बच्चों में सर्दी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है, जिससे बच्चों को सांस की समस्याओं से राहत मिलती है। प्रयुक्त सामग्रियां है पिपली, लंबी काली मिर्च या पिपली एक आम पाक पौधा है जिसका उपयोग कई स्वदेशी दवाओं के लिए महत्वपूर्ण घटक के रूप में किया गया है। पिपली लंबी काली मिर्च का संस्कृत नाम है। लंबी काली मिर्च भारतीय, श्रीलंका, मध्य पूर्व और अमेरिका सहित दुनिया भर के क्षेत्रों में पाई जाती है। पिपली खांसी और सर्दी को नियंत्रित करने में एक प्रभावी जड़ी बूटी है। आंवला को संस्कृत में अमालकी के नाम से जाना जाता है। आंवला में प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी की उच्च सांद्रता होती है। आंवले के अनगिनत फायदे हैं। यह प्रतिकार शक्ति में सुधार करता है, बालों को विकास में मदद करता है, तनाव कम करता है, आंखों की दृष्टि को बेहतर बनाने में मदद करता है, श्वसन स्वास्थ्य में सुधार, एनीमिया से बचाता है, रक्त शोधक के रूप में कार्य करता है। सुंठी, सूखी अदरक या सुंठी दुनिया भर में इस्तेमाल किया जाने वाला एक आम मसाला है। सुंठी का उपयोग एंटीऑक्सीडेंट के रूप में किया जाता है। इसका उपयोग खांसी, जीवाणु संक्रमण, पेट संबंधी विकार और सिर दर्द के इलाज के लिए किया जाता है। यह भूख बढ़ाता है, पाचन में सहायता करता है और विषहरण एजेंट के रूप में भी काम करता है। गुड़ का उपयोग इसके अनगिनत लाभों के लिए वर्षों से बड़े पैमाने पर किया जाता है। आयुर्वेद में गुड़ का व्यापक उपयोग होने के कारण इसे औषधि चीनी भी कहा जाता है। कृष्णादि चूर्ण तैयार करने के लिए आवश्यक माप है: पिपली पाउडर 10 ग्राम या 2 चम्मच, आंवला पाउडर 10 ग्राम या 2 चम्मच, सुंठी पाउडर 10 ग्राम या 2 चम्मच, गुड़ 10 ग्राम या 2 चम्मच। इस मिश्रण को तैयार करने के लिए सबसे पहले हम पिपली पाउडर लेंगे। उसमें हम आंवला पाउडर मिक्स करेंगे। उसमें हम सुंठी पाउडर ऐड करेंगे और सबसे लास्ट हम गुड़ मिलाएंगे। चारों चूर्णों को अच्छी तरह मिला ले और किसी कांच के बर्तन में रख ले। इस संग्रहित मिश्रण का 5 ग्राम मिश्रण इस प्रकार दिखेगा और इसमें 10 ml या 1 चम्मच शहद मिलाएं। गाढ़ा पेस्ट बनाने के लिए इन 4 सामग्रियों को शहद के साथ मिलाएं। मिश्रण इस तरह दिखना चाहिए। इस मिश्रण को सामान्य तापमान पर 12 घंटे तक रखा जा सकता है। कृष्णादि चूर्ण बच्चों को दिन में 2 से 3 बार दिया जा सकता है। धन्यवाद।